हाय फ्रेंड्स, विकास इंडिया वर्स नॉलेज ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। अभी हम लोग पास एक आया हुआ है आपका क्रैमर का HDMI केबल। मैं आपको अनबॉक्सिंग करने की बताऊँगा। देख सकते हैं दोस्तों इस टाइप का। तो इस टाइप का हम लोग का केबल आ चुका है दोस्तों, और ये हमारा एक प्रोजेक्ट में इंस्टॉलेशन होने वाला है, जहाँ मैंने एक टन प्रोजेक्टर सप्लाई किया है। तो इस टाइप का ये समझिए कि काफ़ी महंगा प्रोजेक्टर केबल है दोस्तों, और ये समझ लीजिए कि इसकी फ्रीक्वेंसी 40 किलो वो हर्ट्ज है। आप समझ सकते हैं दोस्तों 40 किलो हर्ट्ज जो है कितना इसकी फ्रीक्वेंसी बेस्ट क्वालिटी की होती है। तो यदि किन्हीं भी व्यक्ति को क्रैमर का HDMI केबल का नीड हो, क्रैमर HDMI केबल का नीड हो, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बेहतर प्राइस में आपको दूँगा। प्राइस भी बेटर रहेगा और समझिए क्वालिटी भी। अब हम लोग दोस्तों क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे दोस्तों। सिर्फ माय फ्रेंड्स, मैंने ये हमारा मार्केट कुरियर से आ चुका है और ये मैं निकाल चुका हूँ दोस्तों। समझिए दोस्तों, ये क्रैमर का HDMI केबल काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का माना जाता है। ये इस टाइप का क्रैमर का HDMI केबल है। काफ़ी बेहतर तरीके से पैक किया गया दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही डिस्टेंस में, समझिए यहाँ से हैदराबाद के एरिया से ये सफ़र करके आ चुका है मेरे पास दोस्तों। मुझे 4 पीस की नीड थी। मुझे ये अभी ये देख सकते हैं दोस्तों। इस केबल निकल चुका है दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों इस टाइप का क्रैमर का ये स्पेसिफिकेशन है दोस्तों, देख सकते हैं। ठीक है, इसके MRP जो है 52,975 रुपये है। समझ लिए 52,000। आप देख सकते हैं दोस्तों 52,975 रुपये, 975। समझिए क्या फ्रिक्वेंसी है इसकी क्वालिटी। ठीक है, क्रैमर टेक्नोलॉजी का है ये समझिए। ओरिजिन है जो आपका चाइना ही है। एक्टिव हाई स्पीड HDMI केबल विथ इथरनेट पोर्ट भी है। इसके मॉडल है आपका KR1361415। और समझिए दोस्तों ये सबसे बेटर क्वालिटी में ये क्रैमर का HDMI केबल आता है। ये देख सकते हैं दोस्तों इस टाइप का इसका फंक्शनिंग किया हुआ है। ये मेरे को समझ लिए दोस्तों। ये देखिए आपका इसका इस टाइप का ये पोर्ट है इसका। ये ब्रांड है, देख सकते हैं दोस्तों, क्रैमर लिखा हुआ है। डिस्प्ले इसकी रेजोल्यूशन फ्रिक्वेंसी बहुत अच्छी होती है तो दोस्तों देख सकते हैं आप। इसलिए आप